हेलो गाइस, मेरा नाम है गुरजीत सिंह और आपके चैनल पर स्वागत है। और आज हम अपनी जो वीडियो बनाने वाले हैं कि 35K में आप कैसे एक अच्छा गेमिंग पीसी बना सकते हो। सभी चाहते हैं कि सस्ते में वो आप अपना गेमिंग पीसी बना सकें और 1080p जो गेमिंग है एंजॉय कर सकते हैं। तो आप हम जो लेकर आए हैं आपके लिए पीसी, तो आप इसमें 1080p तक आराम से GTA 5 कोई भी गेम है और 1080p तक खेल सकते हो। जी हाँ, ये असंभव नहीं है। और आप 1080 पर गेमिंग कर सकते हो। आप प्रीमियम प्रो पर 720 तक अच्छे से पूरी तगड़ी लेवल की जो एडिटिंग कर सकते हैं। और तो बाकी आप जो गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं इस पर। 35K में हमने जो निकाला है, तो आप इससे बेस्ट मुझे लगता है कहीं पर भी नहीं मिलेगा। तो ये पूरी वीडियो देखना, आपको मैं ये इसकी लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप वहाँ से जाकर ये परचेज सीधे कर सकते हो। तो हम आपको सबसे पहले शुरुआत करेंगे, जो आपने जो प्रोसेसर से स्टार्ट करेंगे, तो हम जो इंटेल का i5 कोर जो प्रोसेसर यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है 10400। तो ये प्रोसेसर में इंटीग्रेटेड है जो ग्राफिक कार्ड आता है, और जो ग्राफिक कार्ड है वो अल्ट्रा HD ग्राफिक कार्ड है। और उसके बाद उसमें जो ग्राफिक कार्ड, तो इसकी जो प्राइस है वो 13,000 के आसपास है। तो आपको ये 13,000 में आपको मिलेगा। और आपको जो इसमें जो 4.3 GHz की जो स्पीड देखने को मिल जाएगी। तो उसके बाद हमने जो मदरबोर्ड लिया है वो एसएस का जो प्राइम H510ME। हमने जो मदरबोर्ड लिया है वो हमने लिया है एसएस का मदरबोर्ड लिया है हमने प्राइम H510ME। जो हमने जो मदरबोर्ड लिया है ये काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है। आप इसका जो LG 1200 के साथ आता है, और इसमें आप जो 64 GB की जो रैम स्टिक लगा सकते हो, पर इसमें सिर्फ 2 ही रैम स्टिक का ऑप्शन है। और काफ़ी अच्छा है। तो जो हम बना रहे हैं तो उसके हिसाब से जो हम सब कुछ इसमें फिट हो जाता है और काफ़ी अच्छे से ये काम करता है। तो जो पीछे जो दिख रहा है, तो हमने वो सेम पीसी जो बना रखा है। तो आपको ना लास्ट में हम बेंचमार्क रन करके भी दिखाएंगे कि कैसे ये काम करता है। और उसके बाद आपको एडिटिंग वगैरह भी करके दिखा देंगे, रेंडरिंग की कैसे इसकी स्पीड है। तो उसके बाद जो मदरबोर्ड हमने लिया है वो 6000 के आसपास आपको मिल जाएगा। और उसके बाद हमने जो SSD है वो हमने ली है सैमसंग की 980 NVMe SSD है। ये काफ़ी अच्छी SSD है, आपको जो 5000 के आसपास आपको मिल जाएगी। और इसकी जो स्पीड है वो 3500 है, जो MB/s की ये स्पीड देती है। ये तो मैक्सिमम स्पीड है, तो इतनी स्पीड ये देती है। तो उसके बाद जो पावर सप्लाई हमने ये जो पावर सप्लाई जो चूज़ किया है वो हमने की है एंडस्पॉट की 600L पावर सप्लाई। ये है 600 वाट की जो पावर सप्लाई है, ये आपकी जो सेटअप के लिए इनफ होगी। और इनफ क्या, अगर आप अपग्रेड भी करना चाहते हो तो आप आराम से अपग्रेड भी कर सकते हो। तो हमने जो ये वाली जो पावर सप्लाई ली है, ये हमारे जो सेटअप के लिए बेस्ट रहेगी। और उसके इसकी जो प्राइस है आसपास आपको 2000 के आसपास मिल जाएगी। और कैबिनेट की ओर चलते हैं, और कैबिनेट हम लेने वाले हैं जेब्रोनिक्स का जो क्रोनिस मॉडल है इसका। और इसकी जो मॉडल में जो इसमें जो 4 फैन आते हैं, 3 फ्रंट में आते हैं और एक रियर में आता है, और मिड टावर में आता है। और काफ़ी ये अच्छा है, तो मैंने काफ़ी ये यूज़ किया है। और जो कूलिंग वगैरह के मामले में ये काफ़ी अच्छा है। एक हफ्ता मुझे इसको यूज़ करते हुआ जो इसकी परफॉर्मेंस है मुझे बहुत काफ़ी अच्छी लगी है इसको। उसके बाद हम चलते हैं एक लास्ट में रैम जो हम लेने वाले हैं। जो हम रैम लेने वाले हैं वो हम लेने वाले 16 GB की रैम लेने वाले हैं। LPDDR4 कॉर्सर की ये रैम है, जो कॉर्सर की LPX 8 GB जो हम रैम लेने वाले हैं, ये DDR4 रैम है। और इसमें जो स्पीड है आपको 34 MHz तक की इसकी आपको स्पीड मिल जाएगी। और तो ये इसकी जो इस रैम की जो प्राइस है वो आपको 2900 के आसपास आपको मिल जाएगी। और जैसे हमें आपको बताया कि ये सब चीज़ों के लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाकर जो परचेस कर सकते हो। और हमने ये पूरा मतलब हो गया जो जितना हमने जो इसमें ऐड करना था। तो अगर आपको देखना कि इसको सेटअप कैसे करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा वीडियो मिल जाएगी। अगर आपको मेरे से कोई वीडियो चाहिए तो आप बता सकते हो। और इसके अब जो बैंक जो मार्क्स हैं वो आपको रन करके दिखा देते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दो। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।